तो हेलो गाइस वेलकम बैक टू माई चैनल। तो अज आप खरीदने वाले हैं ट्रक 03। तो अज नूं लोड मिले है बड़ा दूर का 316 किलोमीटर का लोड मिले तो है 21 टन का है। तो चलो अज आप किस तरह कंप्लीट करते कितना तेल लगता है। तो आखो जरा मेरा ट्रक है ना ये मैं समझो कोई हैक नहीं किया, मतलब कि मैं वीडियो मतलब बनाता नहीं सी उदों। तो ये मैं बड़े ज़्यादा खेडता पाया तो अज फिर मैं बनाने लग पिया ट्रक 03 की वीडियो। वेख लो अंदरों इंटीरियर बड़ा सोहना किया, मैं हैक नहीं किया मैं, ठीक है। तो चलो हम आप फिर अगे करिए स्टार्ट। तो डिस्टेंस देख सकते हो कितना है 163। सॉरी गलती ना तो गलत डिस्टेंस लग गया है, मैं सिलेक्ट नहीं किया उन्होंने। चलो अज आप ही कर लेंगे कोई गल नहीं। तो फिर भी 4 घंटे तो अपन इन्ने पैसे मिलने आ 1626 यूरो। चलो कोई नहीं भी वधिया। चलो हम आप अगे स्टार्ट करिए। अब 3 मैप लगाए गाड़ी दिखता नहीं ताइयों कुछ चलाना नहीं होंगे ट्रक। तो मैनू 1 साल की मैं गेम बंद रखी बस भर के चलाई नहीं। हजे टाइम 10 बज गए 40 मिनट तो आप तुरे ही 4 मिनट हो गए। आ नीचे दिखता होगा। तो मेरे चैनल में प्लीज़ लाइक सबसक्राइब कर देना कि मेरे चैनल बहुत डाउन चलता पाया, इसलिए कोई व्यूज़ नहीं चढ़ते पे मेरे चैनल पे। प्लीज़ सबसक्राइब करो। तो 90 की स्पीड तक पहुँच ही गए आप अजे तक। तो देखते इसलिए आप 150 जा सकते तो नहीं मोड़ ही बड़ा घैंट कटे जाता पाया। पेट्रोल की कोई चिंता ही नहीं, पेट्रोल अपने को वाधू पाया 100 पहुँच गया साडा बस। आखो बाहर के व्यू च देख लो, इधर चलाना ही बड़ी औखी होंगी चलानी ये। 2 कंटेनर्स लगे आ, फोग हो गए, सुबह का टाइम है 11 बज चले कि पर करता पाया भी। अगे ट्रैफिक आ गई इसलिए मैं अंदरों वधिया चलाना होंगे है, बाहरों नहीं चलता। ब्रेक भी बड़ी यदी आ गई पावरफुल, देखने भी तो उस टाइम बज जाती है पर साइड से लंघ जाते हैं भी अपना मतलब करना। इनकी हैंडलिंग भी बड़ी औखी है ना हजे, क्योंकि मगर लोड ज़्यादा लगे है इसलिए 100 रुपया कटिया गया 100 यूरो। एकदम स्पीड बड़ी खिंचता है देखिए 50 है ना, बस स्पीड वाल जरा ध्यान दो। अगों मोड़ कटना हम हाईवे तो चढ़ना हम आप हाईवे तो इनू पूरा डावांगे आप सामने ही जाना बस। 90 पहुँच गया अभी। देखते हैं मुड़ सकता मोड़ तो नहीं, मोड़ना तो बड़ा औखा है। 60 की स्पीड बड़ी सीधी डाउन हुई, मैं तोड़ी जाता पाया सारे खंबे। चलो हाईवे तो चढ़ गए हम आप चलाना नहीं डाउना ही है बस। ट्रक वेखियो हम तुम बाहरों भी वेख सकते हो जिदा डाउंदा मैं हम। मेरी स्पीड हैगी है 160, बस जे समान थोड़ा घट लोड हो ना फिर इन्हें पहुँच जाना 160, उधर 130 140 तक ही रहना इन्हें। बट आप फिर भी वेख लेंगे कोई गल ही नहीं, तो पहुँच सकती है तो नहीं। इंटीरियर वेख लो, लाइटा भी वेख लो पूरिया 1 नंबर हुई। लाइटा भी तुम जगा के विखाऊंगा मैं। हाँ कैब लाइट आ हैगी जो एक ब्लू एक उपरली तो एक दूसरी वाइट। हम अपन ऑफ करते तुम दिखना नहीं चंगी तरह क्योंकि जे सूरज उगिया
ਆਪਾਂ 48 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਡਿਸਟੈਂਸ ਕਵਰ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ ਆ 163 ਚੋਂ। 100 ਦੀ ਸਪੀਡ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਆ। ਦੇਖिए मैक्सिमम 120 है पर आप 130 तक जा सकते हैं। दसों जो आप स्ट्रेट जाइए सीधा ते इधर साइड ते मैं इमोजीज भी लगाए आ, डू नॉट डिस्टर्ब भी लगाया आ। ये मोर आ गया जो देखते मुड़ सकता है तो पलटूगा। 125 की स्पीड पर पहुँच गए। इधरों मोड़ना ही बड़ा औखा है तो यदा भी मगर लोड भी बड़ा होया पिया ना ताइयों नहीं मुड़ता इन्नी छेती, नहीं तो आउट ऑफ कंट्रोल होंदा पिया है। तो जे ज़्यादा मोड़िए तो 140 पहुँच गया। मैं तुम क्या है ना 150 तो पक्का टच करके छड्डांगे आपां हुण 150 टच करांगे। ना हो ही जाना टच होना 150 पे 150 तो ऊपर भी पहुँच जाना पता होना। 147 हो गई है। हलो बाहरों भी देख लो कितनी स्पीड से जाता पे ट्रक, पूरी वाइब्रेशन होती पई है। आहो कितना हिलदा है क्योंकि हुणे आई ही ना स्पीड ब्रेकर आया ही। ये पूरा रियलिस्टिक आ, विच अल्ट्रा सेटिंग की मैं पूरा रियलिस्टिक वर्ल्ड की बेस्ट गेम हैगी है ट्रक ऑफ यूरोप 3। अगे तो अपडेट भी आऊगा, तुहानूं अपडेट भी विखावांगे। 153 हो गई है, टच हो गई है स्पीड। देखते आपां हुण टोल स्टॉप करांगे तो नहीं कर सकते। खुला भी है कोई खुला सैकिंड वाला खुला जो ठुक बच गए जी आप। हाँ 100 रुपये कट्टिया गया जो मर्जी कर लो। 152 की स्पीड से जाते पे आप हजे। जो कोई स्पीड ब्रेकर होंदा है भी मूवमेंट करती आ। 152 153 ने 160 पहुँच जाना बट लोड बड़ा मगरे दे कि हिली जाता आवाज़ ही होती पी। पिछले वाला वेखो जरा कंटेनर कितना हिलदा पिया, उधर का ट्रक वेखो किदा पर करी जाता भी। इतों आप मुड़ना आ, ब्रेक लगा दिए। बड़ा औखा इधरों मोड़ना तो सौखा ही गया है इतने बट जो अगला आना आला होने होना ना मोड़ इतों तो हमेशा उपर चढ़ती मैं मेरा ट्रक ना चढ़ता ही चढ़ता। आखो मैं क्या है ना कुछ तो होना ही होना मेरे नाल। आले मोड़ तो मैं बड़ा डर लगता कि मुड़ जूगा तो ठुक जूगा क्योंकि इन्नी स्पीड वधाउंदे है ना आपां ताइयों स्पीड च आना हुंदा है, छेती पहुँचाना हुंदा माल। अपना 133 किलोमीटर हो गया बस पहुँचने वाले आप हुण। तो इस वीडियो ते मेरे जे 10 लाइक तो 100 व्यूज़ आ गए ना तो फिर मैं सैकेंड पार्ट भी लियावांगा, नहीं तो मैं 2 दिन बाद लियावांगा, 2-3 दिन बाद। ओके तो मैनू प्लीज़ सपोर्ट करो कि मेरा चैनल बहुत डाउन जाता पिया आ। इस तरह तुसीं होर वीडियो वेखनी है तो कमेंट भी करियो उहदे ते। फिर तो आप 90 की स्पीड से पहुँच चले, आ ही गया लोकेशन साड़ी ते। उपर मैट्रो ट्रेन जाती पई उपर वेखो पुल ते। देखो अपना ट्रक वो सामने ट्रेन जाती पई 100 की स्पीड से जाता पाया है अपना ट्रक। 102 3 110 12 बज गए आ। तो आप पता नहीं किन्ने बजे तुरे ही 4 बजे नहीं चलो कोई नहीं जिन्ने बजे तुरे होगी। 125 की स्पीड पे कोट ठुक गया ट्रक।
ਆ ਗਈ ਆਪਣੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਵੀ, ਬਸ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਮਾਲ ਡ੍ਰੌਪ ਕਰਾਉਣਾ ਆ। ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਮੋੜ ਆ ਗਿਆ, ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੋ ਜਾਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੋਂ ਕੋ ਬੜੇ ਪੈਸੇ ਕੱਟਦੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ। ਟੁੱਕ ਗਏ ਆਪਾਂ। ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ ਇੰਨੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਸਦਕਦਾ ਟਰੱਕ। ਮੈਂ ਤਾਂ 750 ਯੂਰੋ ਦੇਣੇ ਪੈਣੇ ਸੀ ਬਸ ਇੱਕ ਟੋ ਤੇ। ਓਵਰਟੇਕ ਕਰੋ ਯਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਸੋਰੀ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰ ਵੀ ਮੁੜਨਾ ਹਜੇ। ਉਹ ਇੱਧਰ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਟਰੱਕ। ਆਪਣਾ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਸੈਂਟਰ। ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਬਸ ਹੁਣ। ਚਲੋ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਲਾ ਲਈਏ। ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਲਾ ਦਈਏ। ਉੱਥੇ ਕੰਟੇਨਰ ਜਿੱਥੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉੱਥੇ ਲਾਉਣਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਕਿਪ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ ਵੀ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਲੱਗਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਕਿਪ ਹੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਮਿਸ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸਕਿਪ। ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ, ਸਕਿਪ ਹੀ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ। ਸਕਿਪ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਕਦੋਂ ਆਊਗਾ? ਚਲੋ ਆ ਜਾ ਸਕਿਪ। ਸਕਿਪ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ। ਵਾਹ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹਾਂ ਸਕਿਪ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ। ਕਿਆ ਕਰੀ ਹੁਣ ਫਿਰ? ਆ ਗਿਆ ਕਰ ਦੇਣੀ ਤੇ ਐਡ ਆ ਜਾਣੀ। ਐਡ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਆਈ ਉਹਨੂੰ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪੈਸੇ ਮਿਲਣੇ ਸੀ। 1600 ਮਿਲਣਾ ਸੀ। 16 ਵਿੱਚੋਂ ਇੰਨੇ ਘਟਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੇ पैसे मिलने बस। मैं 5वें लेवल तक पहुँचना है हजे। तो आज की वीडियो बस इतना ही। मिलते हैं ऐसा को अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।